हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। एक बार फिर से स्वागत आप सभी का कियांश खत्री के इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज आपके सामने नई वीडियो के साथ आज हम करेंगे। टॉपिक हमारा रहेगा फोनिक साउंड ऑफ अल्फ़ाबेट्स, यानी कि जो आपके 26 अल्फ़ाबेट हैं वो कैसे जो है उनकी साउंड क्या आती है, ठीक है, कैसे बोले जाते हैं। और हिंदी में जो है उनके कॉन्सोनेंट और वोवल जो है कैसे बोले जाते हैं, ठीक है, किसकी जगह क्या यूज़ होता है। तो बच्चों को पढ़ने में बड़ी परेशानी होती है, उनको समझ नहीं आता कि ये जो है कैसे बोले जाते हैं, कैसे पढ़े जाते हैं। तो अभी मैं आपको टॉपिक क्लियर करने की कोशिश करूँगी। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा रहेगा ए। तो ए की साउंड आपकी क्या रहेगी? हिंदी में इसको आई यूज़ किया जाता है, ठीक है, आई। ए से एप्पल, तो ए इसको बोला जाता है ए। ए से एप्पल। नेक्स्ट हो गया हमारा जैसे बी। तो बी आपका बी से क्या बनता है? बे। बे आपका बी से बनता है फोनिक साउंड में, ठीक है। आप अगर पढ़ोगे ना, कोई भी कुछ भी कोई वर्ड रीड करोगे, स्टार्टिंग में बी है तो हिंदी में बे उसका उच्चारण बोलोगे आप, बी। उसके बाद है आपका सी। तो सी के लिए डबल यूज होगा। सी के लिए कै भी बोला जाता है और से भी बोला जाता है, ठीक है। वो मैं आपको बताऊंगी कै कब बोला जाता है और से कब बोला जाता है, ठीक है। क्योंकि सी इंग्लिश में एक ही वर्ड है और उसका उच्चारण जो है हिंदी में जब हम बोलते हैं ना, वर्ड को पढ़ते हैं, तो कई बार कै की साउंड आती है और कई बार से की आती है, तो वो देखना पड़ता है। तो उसके बाद हमारा रहेगा डी। डी को आप डे। उसके बाद आपका रहेगा ई। ई को आप ए। ए बोलोगे, ठीक है। एग्जाम्पल ए, जैसे ई एग्स एम पी एल ई एग्जाम्पल, तो ई ए बोलोगे और ई जो है आपका लिखा आपको दिखेगा। उसके बाद एफ। एफ का साउंड होगा आपका फै। उसके बाद नेक्स्ट हमारा है जी। तो जी, जी के लिए कई बार तो आपका गे यूज़ किया जाता है और कई बार जो है जय भी इसका यूज़ होता है, ठीक है। वो भी मैं आपको बताऊंगी कैसे होता है, तो बने रहिए लास्ट तक वीडियो में। कै सी के कै और शे जो है कैसे बोले जाते हैं, और जी को जो है गे और जय कैसे बोला जाता है। जैसे फै फ्रूट हो गया आपका, ठीक है। ई एग्जाम्पल हो गया। डी डॉग, ठीक है। तो डे की साउंड आपको आएगी हिंदी में। उसके बाद हमारा है एच। एच। तो एच जो है आपका है की साउंड करेगा, हॉर्स। हॉर्स। उसके बाद आपका हो गया आई। आई आपके जो है बड़ी की साउंड करेगा, आइसक्रीम। आई तो बड़ी बोला जाएगा आपका, ठीक है, जैसे आइसक्रीम। जे। जे आपका जय बोला जाएगा, यहाँ लिख लेते हैं अब, ठीक है। जे आपका जय हो गया। अब हो गया हमारा नेक्स्ट आएगा के। तो के आपका बोला जाएगा कै। एल। एल बोला जाएगा आपका ल, ठीक है, बिल्कुल छोटी सी साउंड है ल। एम होगा आपका फोनिक साउंड में मैं। न। एन होगा आपका न। ओ। ओ बोला जाएगा आपका आ, जैसे आवल आ। आ की साउंड आएगी ओ डब्ल्यू एल, आवल हो गया ना, आ। पी पै।
पैरट, पैरट तो पी बोला जाएगा आपका। उसके बाद हमारा रहेगा क्यू, क्यू को आप बोलोगे कौ, ठीक है। जैसे क्वीन हो गया आपका, क्वालिटी, कौ, क्वालिटी, QUAILTY, क्वालिटी, तो क्या बोला जाएगा, कौ, कौ, छोटी सी साउंड आपकी बोली जाएगी। तो ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट हमारा रहेगा आर, आर को हम हिंदी में रे से बोलेंगे। उसके बाद एस को हम से बोलेंगे। टी को ट, ट्री, एस से, सन। उसके बाद हमारा है यू, यू को हम इंग्लिश में यू बोलेंगे, यह दिख रहा है आपको, बट हिंदी में इसका उच्चारण जो है आपका ए आएगा, ठीक है, ए। जैसे यू फॉर अम्ब्रेला, तो ये होगा आपका यू। कई बार यह भी आता है यूनिवर्सिटी, यू आएगा, यूनिवर्सिटी, यूनिट, और ए भी इसका साउंड जो है बोला जाता है। तो वो वर्ड के ऊपर डिपेंड करेगा साउंड क्या आएगी। थोड़ा सा आप सीखोगे, पढ़ोगे, बोलोगे ना, तो धीरे धीरे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। दोनों के लिए यूज़ किया जाता है। वी, वी आपका वे के लिए यूज़ किया जाता है, वैन, वैन, वे। डब्लू, डब्लू भी आपका वे के लिए यूज़ किया जाता है, बड़ा वे, व। वॉच, वोमेन, वो वे की साउंड ही आएगी डब्लू में भी। वी और डब्लू। उसके बाद है हमारा एक्स, एक्स, एक्स को बोलोगे आप कस, थोड़ी सी ऐसी साउंड आएगी आपको, अदा कैस, कस, एक्स, ठीक है। वाई, वाई को आप यह की साउंड आएगी आपकी, यार्ड हो गया, ठीक है, यमुना हो गया, तो यह की साउंड आएगी। एक्स से जैसे लक्स, थोड़ा सा कस, कस, ऐसी साउंड आएगी लक्स। तो वाई से आपकी यह की साउंड आएगी, और जेड से फिर आपकी जे की साउंड आपको आएगी। तो मैं इसकी नेक्स्ट वीडियो डाल दूँगी, अभी आपको ज़्यादा लंबी हो जाएगी, अभी बता दूँ। चलो बता देती हूँ मोटा मोटा सा एक दो वर्ड। अब जैसे सी की है ना, कै और से कैसे आएगी, अगर सी के जस्ट बाद, सी के बाद आपका अगर आई, आई, ई और वाई अगर आ जाए ना सी के बाद, तो इसकी साउंड हो जाएगी से पढ़े आ जाएगा इसको, ठीक है, से साउंड होगी। एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगी। जैसे कोई भी वर्ड है उसमें सी के बाद आई, ई और वाई होगा, तो उसको से पढ़े आ जाएगा, ठीक है। और सी के बाद अगर ए, ओ और यू होगा ना आपका, तो उसको जो है कै पढ़े आ जाएगा। लिख देती हूँ मैं ताकि आपको क्लियर हो जाए, ठीक है। अब एग्जाम्पल इनके देख लेते हैं, आपको अच्छे से पता चल जाएगा। अब जैसे देखो सी कै कब पढ़ा आ जाएगा, देख लेते हैं एक बार एक दो एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल हो गया आपके जैसे कैट, ठीक है, कैट। अब सी के बाद ए है तो कै पढ़ा आ जाएगा, लिखा सी है, केक, समझ गए आप। उसी तरह आप और देख लो एक आधा। अब सी के बाद जैसे ओ है तो क्या हो जाएगा, कोट। अब सी के बाद क्या है, यू है, तो क्या हो जाएगा आपका कट,
ठीक है। अगर AOU है तो आपका कैप्ड आ जाएगा। यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा मेरे ख्याल से। अब IE और Y की ओर देख लेते हैं एक आधा एग्जाम्पल। ठीक है, C को से कपड़ आ जाएगा। ठीक है, अगर वर्ड में C के बाद IE और Y हो तो से पड़ आ जाएगा आपका। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं बच्चों। ये हो गया आपका जैसे सेल, CELL सेल। और हो गया आपका कोई भी हो देख लेना आप, जैसे C के बाद ITY सिटी। ठीक है, और हो गया आपका साइकिल, हो गया सिटी सेल साइकिल लिख लो एक आप, CYCLE साइकिल। तो इस टाइप से जो है और देख लेना आप। साइबर हो जाएगा, साइबर CYBER साइबर। ठीक है, अगर C के बाद YI और E है तो इसको से पढ़ आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा। एक आधे एक्सेप्शन है उसमें जो है साउंड में डिफरेंस होता है। अभी देखो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, मैं नेक्स्ट में बताऊंगी आपको। जैसे आपका मेरे ख्याल से C तो क्लियर हो गया होगा कब कै पढ़ आ जाएगा और कब से पढ़ आ जाएगा। लेकिन आपका जो है ये रह गया गे और जय। नेक्स्ट वीडियो में कभी करते हैं इसकी चर्चा। ठीक है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगी। आज आप इतना ही कर लें, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आप ये ध्यान से नोट कर लेना। अब देखो कै कब पढ़ आ जाएगा, C के बाद AO और U हो तो। अब ये देखो A का एग्जाम्पल हो गया CAT कैट, O का हो गया COT कोट और U का हो गया CUT कट। ठीक है, तो इस तरह से जो है मोटी मोटी दो चार बातें आप याद कर लो, आपको पढ़ने में परेशानी नहीं होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव ए नाइस डे, टेक केयर। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें। नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगी मैं गे की और जय की जो साउंड है उसमें डिफरेंस कैसे है। ओके, थैंक यू, टेक केयर।